So the heading is CV characteristics, but before we go for the CV characteristics, we need to understand that the overall capacitance of a MOSFET is a sum total of various capacitances in between different regions. So ये एक MOSFET का simple sign है, आपको आप aware है इससे. Although last time आपने ये dotted lines बनाई थी, but वो एक type है, ये दूसरा type है, but दोनों आप समझे फिलहाल के लिए आपके लिए same है. MOSFET का symbol. Now this terminal is known as, everyone please. This terminal is known as gate. This one is drain. This one is source. So the first capacitance that you will identify is gate to source capacitance, denoted by CGS. Second is CGD, denoted by gate, denotes gate to drain capacitance. Now let's come to the drain side. Drain to body, क्योंकि मैंने आपको कहा ना चार टर्मिनल्स है एक्चुअली एक MOSFET में. Fourth one is the body terminal. ठीक. So ये capacitance between drain to body, ये वाली between source to body, and then the overall एक बड़ी सी capacitance CGB, gate to body, क्योंकि gate है ऊपर body नीचे है, तो वो भी एक capacitance present करेगा. ठीक है. So these are the different capacitances that you may encounter while you are talking about a MOSFET. A very important topic to be covered. पहला जो gate capacitance है आपका, gate capacitance किससे आपने denote किया? C. अच्छा, इन सब capacitances को आप हमने club किया है. The first one is the gate capacitance. ठीक है. आप लिखिए गेट कैपेसिटेंस, पहली हेडिंग लिखिए गेट कैपेसिटेंस. गेट कैपेसिटेंस इज द सम ऑफ या इसमें लिखिए गेट कैपेसिटेंस एग्जिस्ट इन टर्म्स ऑफ टू मेन कंपोनेंट्स. गेट कैपेसिटेंस exists या has two main components. Eyes on board please. CG in, the intrinsic capacitance, CG in, gate की intrinsic capacitance, and overlapping capacitance CG OL. So gate capacitance के दो main components है CG in and CG OL. ठीक है. CG in is the intrinsic capacitance and CGOL is the capacitance between gate and the channel. Between gate and the channel where overlap occurs. So CG in is the intrinsic capacitance, CGOL is the overlap capacitance that exists between the gate and the channel, where the drain and the source overlap with the gate terminal. जहाँ पे drain और source का overlap हो जाता है. The intrinsic capacitance is given as. The intrinsic capacitance is given as. CG in is equal to CGS. आपको पता है CGS क्या है, इसका फुल फॉर्म लिखिएगा साइड में. CGS, CGB, gate to body, CGD, gate to drain. So ये intrinsic capacitance is sum total of these three and it is given. ये लिखिए जल्दी से equation. Topic हमारा है capacitance. So it is denoted by C naught.
because it generally remains constant. It will be CG in generally remains constant across different voltages applied. एक ही बात है क्या ग्रेन ग्रेन एक ही आगे पीछे रखो इससे क्या फर्क पड़ता है क्या कर रहे हो बेस्ड अपॉन द डिफरेंट वोल्टेज अप्लाइड ऑन गेट ड्रेन एंड सोर्स द वैल्यू ऑफ कैपेसिटेंसेस और द वैल्यू ऑफ कैपेसिटेंसेस वैरीज एज लो the value of CG in varies as depicted in below graph. The value of CG in varies as depicted below. ये graph छोटा समझने की कोशिश कीजिए. ये बताता है CG in किसकी वजह से. CG in का value जो है primarily will be because of your CGV. As the voltage increases, your CGC will be the main component, and also your CGS and CGD. मतलब जो जो voltage increase करती जा रही है, आपकी dependence, क्योंकि CG in जो है, वो depend करता है gate पे बाकी चीजों पे. So मैं आपको अभी एक graph table दिखाऊंगा, उससे ज़्यादा समझ आएगा. ये थोड़ा सा graph जल्दी से बना लीजिए. This ideally is the CV characteristics. कि capacitance कैसे voltage का change हो रही है. As you are increasing towards the threshold voltage, आपका CGB fall हो रहा है. क्योंकि देखिए, इसको समझने के लिए obviously मुझे एक अच्छी खासी explanation देनी पड़ेगी. लेकिन मैं उसे वहाँ नहीं जा रहा हूँ. तो दैट वाज बॉडी. Because initially channel जो होती है, जब start करते हैं, so क्या शासन? Suppose सुचा आसान accumulation mode है. But the accumulation mode पे डील सो inversion mode से आंच नहीं वाला. आपकी कैपेसिटेंस का वैल्यू चेंज हो रहा है बिकॉज आपका नेचर जो है चैनल तो वो चेंज हो रहा है. आप समझने कोशिश कर रहे हैं. चैनल पहले पॉजिटिवली चार्ज फिर नेगेटिवली चार्ज हो जाती है. तो अकॉर्डिंगली आपका जो डिप्लीशन रीजन है या आई वुड से कैपेसिटेंस के रिलेटेड फैक्टर्स है वो वैरी हो रहे हैं बिकॉज ऑफ द वोल्टेज अप्लाई. समझ ना यार, वोल्टेज जब हम गेट वोल्टेज चेंज करते हैं तो आवर मॉस कैपेसिटर और द रीजन ग्लो द गेट चेंजेस फ्रॉम फर्स्ट एक्युमुलेशन then it goes to depletion mode and then it goes to the inversion mode. लेकिन accumulation से inversion तक जाते जाते क्या हो रहा है? पहले positively charged ions थे वहाँ पे positive particles थे. Inversion में वो negatively charged बन जाते हैं. ठीक? With the result जो factors responsible हैं capacitance के लिए वो भी change हो जाते हैं. ये मैंने आपको precise reason बताया. Reason इसका ये है कि क्योंकि channel जो है वो change आपकी हो रही है. ठीक? ये जरा ये वाला टेबल बनाइए इसके साथ ही. प्लीज दिस इज एन इंपॉर्टेंट टेबल. प्लीज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. प्लीज नोट इट डाउन. यहां पे ये इसका टोटल
कौन सी कैपेसिटेंस डोमिनेंट होगी, लीनियर में कौन सी होगी और सैचुरेशन में कौन सी होगी, उसकी थोड़ी इबारत। अब लेकिन CGN इज द सम ऑफ द थ्री, सो सिंस यहां पे CGB कट ऑफ रीजन में गेट टू बॉडी वाली कैपेसिटेंस का वैल्यू होगा C नॉट, सो CGN का वैल्यू होगा C नॉट, राइट, बिकॉज CGN इज सम ऑफ दीज थ्री। व्हेन वी गो इनटू द लीनियर रीजन, वहां पे जो कैपेसिटेंस होगी वो होगी बिकॉज ऑफ CGS, एंड कितना होगा C नॉट बाय 2। C नॉट हमने देखा इससे पहले कितना है, C नॉट इज इक्वल टू W ox into something, हमने देखा ना किसे expression को, तो C naught हमने एक standard रखा, तो linear region में हो जाएगी C naught by 2 and ये भी हो जाएगी C naught by 2, end result is C naught because इन दोनों का sum करके C naught क्या आएगा। Saturation mode में ना ही ये exist करेगी ना ही ये, वहाँ पे CGS gate source वाली capacitance जो है वो contribute करेगी for overall CGS। तो दिस इज 2/3 ऑफ सी नॉट, इसको नोट डाउन कर लीजिए जल्दी से। होता है नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट द लीनियर रीजन, VGS जो हमारा है दैट इज ग्रेटर देन VT, ग्रेटर देन थ्रेशोल्ड वोल्टेज है तो इन्वर्शन हो जाएगा, ठीक है। इन्वर्शन कहां होता है, जस्ट बिलो द ऑक्साइड, लेकिन यहां पे VDS अभी स्मॉल है तो कैपेसिटेंस डिस्ट्रीब्यूशन जो है सोर्स एंड ड्रेन रीजन में लगभग बराबर होगा, देयरफॉर व्हिच इज इक्वल टू C नॉट बाय 2, ठीक। एंड CGB इज जीरो बिकॉज द बॉटम प्लेट ऑफ द गेट कैपेसिटर इज नाउ द एंड चैनल, मतलब CGB इस तरह एग्जिस्ट नहीं करता क्योंकि ऊपर भी और नीचे भी जो है क्या है, आप कुछ बोल रहे हैं, आपकी लैब कब से स्टार्ट है, आपको कोई क्लास है इसके बाद, कितने बजे का चल रही है, मतलब यही है क्लास, ठीक है, वो आएंगे तो हम जाएंगे, ठीक है, कहाँ जाना है, ऊपर लेटर की क्लास, अच्छी अलग अलग डिपार्टमेंट से, ओके लेट मी फिनिश एंड ओनली ये लास्ट वन सेट, आई विल शेयर दिस डेटा विद यू, यू विल आल्सो बी टू, बट जस्ट गिव एन आईडिया। सैचुरेशन के केस में सैचुरेशन के केस में हमारा VDS होता है ग्रेटर देन द थ्रेशोल्ड वोल्टेज और VGS माइनस VT, हियर द चैनल पिंचेस ऑफ, चैनल पिंच ऑफ का क्या मतलब होता है, आप बोलो चैनल पिंच ऑफ का क्या मतलब होता है, आप बोलो बेटा चैनल पिंच ऑफ हो गया उसका मतलब क्या होता है, हाँ बोलो चैनल पिंच ऑफ क्या मतलब हो, अच्छा हाँ आपने लिखा भी था ना पिंच ऑफ वोल्टेज परसों, तो नहीं किया किसी ने वो कवर, यही गड़बड़ है। Does the entire intrinsic capacitance is entered, in this case में entire intrinsic capacitance is attributed to VGS and due to the pinch of voltage gain in turn, intrinsic capacitance reduces to 2/3 C naught. क्योंकि हमारी चैनल जो इस पिंच ऑफ पहुंच गई वहां पे कोई कैपेसिटेंस एग्जिस्ट नहीं करेगी, देयरफॉर दिस विल बी द वैल्यू ऑफ कैपेसिटेंस, ठीक ठीक है, बस दैट्स इट। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा नॉन आइडियल इफेक्ट्स, तो इसके बाद कितनी क्लास होगी, अभी तीन क्लास होगी मिनिमम, ठीक है, चाहे ऑनलाइन या ऑफलाइन।